ओए दिल जले ओए बता, क्या देखा तुमने? क्या देखा? तो जॉनी भाई कहते हैं, अरे ठाकुर बाबा पायलाबू बाबा देखा, मैंने क्या देखा बाबा, ये बड़े बड़े घोड़े, ये तगड़े तगड़े घोड़े, ये ऊंचे ऊंचे घोड़े, अरे सफेद घोड़े, काले घोड़े, भूरे घोड़े, रौनकदार घोड़े बाबा, तबेले में घोड़े, तबेले में बोतला, अरे क्या करना जो लग रहे थे भाई, वाह। अरे कहां देखा करण अर्जुन को? कहां देखा? टीवी में देखा ना बाबा। टीवी में देखा? और क्या देखा टीवी में? मैंने टीवी में देखा तारक मेहता का उल्टा, उसमें आती दयाबेन। अब दयाबेन क्या है, कभी वो शांत नहीं रहेगी, उसकी आत्मा भटकती रहेगी।